हाय फ्रेंड्स, ये हमारे पास एक्सेल 100 का इंजन है जो कि हम लोग इंजन आपको फिटिंग करने के लिए सिखलाएंगे और जो इसमें मेन पार्ट होता है वो चीज़ आपको बतलाएंगे कि क्या क्या चीज़ इसमें आपको ध्यान में रखना है, जो कि आपका कोई भी चीज़ हेराना नहीं चाहिए और बढ़िया से आपका इंजन फिटिंग हो जाए। वो चीज़ आपको इस वीडियो में मैं आपको दिखलाऊँगा। तो देखिए हम लोग इसमें क्या क्या सामान ओरिजिनल डाल रहे हैं और क्या क्या सामान डाल रहे हैं। तो देखिए ये सबसे पहले जो है TVS का ओरिजिनल ब्लॉक है, जो कि इसका प्राइस आपको दिखला रहा हूँ मैं 2166 रुपये है और ये 2024 का। यहाँ पर भी आप लोग देख रहे हैं लिखा हुआ एक्सेल 100 BS4 का है। और प्लस हम लोग जो इसमें क्रैंक होता है, क्रैंक का ये जो कनेक्टिंग होता है ये हमने न्यू इंस्टॉल कराया है और कौन कंपनी का कराया है वो भी मैं आपको वीडियो में दिखलाने का कोशिश पूरा कर रहा हूँ फ्रेंड्स। तो आप लोग को मैं दिखलाता हूँ। सिंगल हैंड हूँ इसलिए सिंगल हैंड बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होता है। तो देखिए मैको कंपनी का ये क्रैंक कनेक्टिंग रोड है, आप लोग देख सकते हैं। और ये हमने बैरिंग भी इंस्टॉल कराया है। आप लोग को बैरिंग भी खास के इंस्टॉल कराना, बहुत से मैकेनिक लोग पैसा बचाने के कारण कनेक्टिंग डलवा देते हैं मगर बैरिंग नहीं डलवाते। तो आप लोग ये गलती ना करें, इससे साउंड क्वालिटी सही नहीं आएगा। तो देखिए यहाँ पर NBC का बैरिंग है, आप लोग को शायद दिख रहा है मेरा उंगली के पास। इसका जो बैरिंग का नंबर है वो भी मैं आपको दिखला रहा हूँ। तो बैरिंग का जो नंबर है 6205 है। तो दोनों साइड आप लोग को बैरिंग भी डलवाना है। देखिए मैंने दोनों साइड बैरिंग डला दिया है और जो कनेक्टिंग रोड है ये भी हमने न्यू इंस्टॉल किया। और इसमें फिटिंग के दौरान आपको देखिए ये जो पिन दिख रहा है मैं दिखला रहा हूँ, ये जो आपको पिन है छोटा ऐसा, ये पिन भी आपको ध्यान में रखना है, पिन हिराना नहीं चाहिए। ये वाला छोटा वाला पिन है जो, और आपको ये थ्रेड वगैरह भी चेक कर लेना। और एक इसके अंदर मैग्नेट का चाबी लगता है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है जो कि फिटिंग के दौरान। तो देखिए हम लोग 100 टैप एक्टिवा 110 में ये टाइमिंग चेन लग जाएगा। और इसका जो प्राइस का बात करें तो 170 रुपये इसका प्राइस है, 2024 का ये है। और हम लोग इसमें जो वाल सील फिटिंग होगा ये भी मैं आपको बतला दे रहा हूँ। वाल सील जो फिटिंग होगा TVS स्टार सिटी विक्टर का इसमें आपको फिटिंग हो जाएगा, आपको कोई भी तकलीफ़ नहीं होगा। तो देखिए मैं सिंगल हैंड हूँ, बाकी मैं क्रैंक वगैरह फिटिंग करता हूँ फिर आपको दिखलाता हूँ। तो देखिए हमने फाइनली क्रैंक भी फिटिंग कर लिया है और हमने पैकिंग भी लगा लिया। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और बतला रहा हूँ मैं। देखिए यहाँ पर आपको जो सबसे पहले डालना है, आपको ये जो सबसे पहले आपको डालना है ये स्प्रिंग रहता है। ये स्प्रिंग आपको डालने के बाद फिर मैं आपको बतला रहा हूँ ये जो वाशर होता है ये वाशर भी आपको डालना है। ये वाशर ऐसे चल जाएगा आपको, जो कि हम चैम्बर फिटिंग करते हैं तो ये वाशर ऐसे दब जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको फिटिंग करने के बाद ये जो हमारा चैम्बर है इसको हम लोग फिटिंग करेंगे। तो आप लोग वीडियो में बने रहें फ्रेंड्स। बात जो देखिए हमने ऑयल सील किट न्यू डाला है इसमें, ये जो किक ऑयल सील है और ये हमारा मैग्नेट का ऑयल सील, ये चीज़ आपको न्यू डालना है, लीकेज का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो चलिए फटाफट फिटिंग कर लेते हैं फिर आपको दिखलाते हैं। तो देखिए हमने फाइनली चैम्बर भी बैठा दिया और चैम्बर बिठाने के बाद ये जो सब बोल्ट है ये जो सारे बोल्ट 9 बोल्ट होते हैं, तो सब फटाफट हम लोग फिटिंग करके इसको टाइट करके फिर आपसे मिलते हैं। तो देखिए हमने फाइनली जो क्रैंक है चैम्बर दोनों फिटिंग कर दिया। उसके बाद आपको जो मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको एक चीज़ चेक करना है, ये जो क्रैंक है आपको बिल्कुल फ्री होना चाहिए, मतलब इसके दौरान आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो देखिए ये मेरे केस में चैम्बर फिटिंग करने के बाद ये बिल्कुल फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए फटाफट फिटिंग करते फिर आपसे मिलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स हमने सब कुछ फाइनली फिटिंग कर दिया है, हमने ब्लॉक किट भी नया इंस्टॉल कर दिया। और ये जो नट होता है आपको ये भी बता दे रहा हूँ, ये जो नट होता है ये उल्टा साइड होता है। ये नट आप लोग सीधा ना ही ओपन करें, ये नट जिस जगह पे हम लोग टाइट करेंगे उस जगह पे ये ओपन होगा और जिस जगह पे हम लोग ओपन करते हैं उस जगह पे ये टाइट होगा। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखें। और एक बार आप लोग को टाइमिंग दिखला देता हूँ। तो देखिए ये जो टाइमिंग होता है ये 2 बूंदा का निशान होता है, ये आप लोग को बिल्कुल सामने की तरफ रखना है। और ये जो एक्सेल का निशान होता है आप लोग को दिखला रही है, ये एक्सेल का निशान ये हेड के आमने सामने आपको रखना है। और आप लोग को जो टैपिट रखना है, ये टैपिट में आप लोग को दिखला दो, ये टैपिट में जो प्ले होना चाहिए वो हल्का ऊपर नीचे प्ले होना चाहिए, जो कि आप लोग को दिखला दे रहा हूँ मैं। देखिए मेरा उंगली को ऊपर नीचे हल्का हल्का प्ले होना चाहिए, दोनों साइड बराबर होना चाहिए, हल्का हल्का ऊपर नीचे दोनों में प्ले होना चाहिए। यह है इनलेट साइड और ये है हमारा एक्सजॉस्ट साइड, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए
आपको इतने सारे चीज़ मैं बतला दिया हूँ। अब हम लोग बाइक को जो हमारा इंजन है ये पूरा हम लोग बाइक में इंस्टॉल करेंगे। आप लोग देख रहे हैं इसमें हम लोग फिटिंग करने के बाद फिर आपको जो साउंड क्वालिटी सुनाएंगे कि साउंड क्वालिटी कैसा आया। देखिए फ्रेंड्स, एक्सेल 100 फाइनली हो गया ये बाइक। और यहाँ आप लोग देख रहे कस्टमर भी आ गए बाइक को लेने के लिए। तो ये बाइक जो है बिल्कुल इसका जो इंजन का साउंड होता है वो बिल्कुल मस्त साउंड हो गया। तो आप लोग को मैं साउंड भी सुना देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर चाबी को कर लिया और यहाँ पर आपको स्टार्ट करके दिखलाता हूँ बाइक का जो साउंड है। तो देख लीजिए आप लोग, जो बाइक का साउंड है बिल्कुल कंपनी की तरह साउंड हो गया। तो देखिए कोई भी स्मोक नहीं आ रहा है। कई बार क्या होता है, बहुत से मैकेनिक भाई लोग जो काम करते हैं ब्लॉक किट नया डालने के बाद भी बाइक धुआं दे दी। तो देखिए आप लोग को भी ये लाइव प्रूफ मैं दिखला दे रहा हूँ, एक्सीलेटर दे रहा हूँ। देखिए तो देखिए कोई भी धुआं नहीं दे रहा और जो इंजन का जो साउंड है वो बिल्कुल साउंड मस्त हो गया। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में।